दोस्तों, आप में से बहुत लोगों को ट्रेन में सफर करना पसंद होगा और ये तो आप सभी जानते हैं कि ज्यादातर ट्रेन को चलाने के लिए इंजन की जरूरत होती है। लेकिन क्या आप जानते हो कि इंडियन रेलवे का सबसे पावरफुल इंजन कौन सा है? अगर नहीं तो जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो को लाइक भी कर ही दीजिए। दरअसल साल 2020 के शुरुआत तक WAG-11 इंडियन रेलवे का सबसे पावरफुल ट्रेन इंजन हुआ करता था, जिसमें कुल 11,000 हॉर्स पावर थी। लेकिन 18 मई 2020 को WAG-12 ने WAG-11 से ये पावर छीन ली।